नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत न्यूज और आइए जानते हैं आज की खबर। एसओजी ने ओडिशा से सूरत शहर तक ट्रेन के माध्यम से गांजा की तस्करी कर रहे 3 इसाम से रुपए 2,51,640 रुपए मूल्य का 25.164 किलोग्राम गांजा जब्त किया। सूरत शहर एसओजी की टीम ने पुलिस आयुक्त अनुपम सिंह गहलोत द्वारा सूरत शहर में चलाए जा रहे नो ड्रग्स इन सूरत सिटी अभियान को सफल बनाने तथा सूरत शहर से नशीले पदार्थों के गिरोह को पूरी तरह से खत्म करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। सूरत शहर में अन्य राज्यों से तस्करी कर लाए जाने वाले नशीले पदार्थों की गतिविधियों पर नजर रखने तथा इस पर अंकुश लगाने के निर्देश दिए हैं। संयुक्त पुलिस आयुक्त राघवेंद्र वत्स, क्राइम पुलिस उपायुक्त राजदीप सिंह नकुम एसओजी के मार्गदर्शन में निम्नलिखित कार्यवाही की गई। उपरोक्त निर्देशों के तहत एसओजी के पुलिस निरीक्षक ने सूरत शहर में मादक पदार्थों के अपराध को पूरी तरह से खत्म करने के लिए एसओजी कर्मियों की अलग अलग टीमों का गठन किया। उस दौरान एसओजी एचसी हर्षद भाई नौगन भाई और एचसी अनिरुद्ध सिंह मेरुभा को इसम के बारे में जानकारी मिली कि वह ट्रेन से ओडिशा राज्य से सूरत शहर में गांजा की तस्करी कर रहा है। तकनीकी इनपुट एवं मानव स्रोतों के माध्यम से तथ्य का सत्यापन करने पर सूरत शहर के एसओजी अधिकारी कर्मचारी ने सूरत ओडिशा राज्य से सूरत शहर में गांजा की डिलीवरी के लिए फ्लाइट नंबर 10 बिल्डिंग नंबर 29 गोल्डन आवास बेस्तान पर छापा मारा। आरोपी बस्तव उर्फ बंटी वृंदावन गोड़ा जिनकी उम्र 23 वर्ष है, बादल उर्फ कन्ना सुरेंद्र शाह जिनकी उम्र 23 वर्ष है, संतोष दंड बेहरा जिनकी उम्र 23 वर्ष है, इन तीनों को 2,51,640 एवं 2 मोबाइल फोन कीमत रुपए 20,000 साथ ही 2,71,640 रुपए के मुद्दामाल जब्त किया गया। साथ ही उड़ीसा राज्य संचालित मादक द्रव्य गतिविधियों में गिरफ्तार आरोपियों से गहन पूछताछ कर रही है। नो ड्रग्स इन सूरत सिटी अभियान को आगे बढ़ाने में सूरत सिटी पुलिस को एक और सफलता मिली है। आरोपी के खिलाफ बेस्तान पुलिस स्टेशन में एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। अशोक दास, भारत न्यूज, सूरत। 30 जून 2024 में एसओजी को ये बातमी थी कि उड़ीसा से बेस्तान पुलिस थाने के एरिया में गोल्डन आवास है, वहाँ पे गांजा का एक बैग आया और जत्था वहाँ मिलने की संभावना है। तो एसओजी ने रेड की और 25 केजी गांजा जिसकी कीमत 2.51 लाख होती है वो वहाँ से बरामद किया और 3 आरोपी जिनके नाम है बंटी गौड़ा, बादल साहू और संतोष बेहरा, इन तीनों को अरेस्ट किया है।